السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان دیا ہے ایمان خوبصورت بنتا ہے صفات کے ساتھ تو اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ ہم سے سودا کیا ہے کہ تم صرف یہ سات کام کر لو سات جس پر اللہ نے خوشخبری دی ہے کہ آپ جنت الفردوس کے مالک بن جائیں گے عام جنت نہیں جنت الفردوس کیا فرق ہے اللہ تعالیٰ نے عام جنت کو کن فیکون سے بنایا اور جنت الفردوس کو اپنے ہاتھوں سے بنایا اپنے ہاتھوں کی اپنے ہاتھوں سے بنایا یہ تعبیر ہمیں معلوم نہیں لیکن ہم اس پر ایمان لائے متشابہات میں سے ہیں تو پھر اس میں جو سب سے بڑی دولت ہے وہ یہ ہے جنت والے جمعہ جمعہ اللہ کا دیدار کریں گے ہم کلام ہوں گے اس کی محفل میں بیٹھیں گے لیکن جنت الفردوس والے صبح بھی اللہ کا دیدار کریں گے اور شام بھی اللہ کا دیدار کریں گے اللہ اکبر تو جس دن اللہ اپنا دیدار عام کرائے گا تو اللہ تعالیٰ پوچھے گا راضی ہو کہیں گے یا اللہ بہت راضی تو کہ پھر کہیں گے یا اللہ ہم تیری عبادت کا حق نہیں ادا کر سکے آ تجھے دیکھ کے پتہ چلا ہے کہ آپ کیا ہستی ہیں ہمیں اجازت دیں ہم آپ کو ایک سجدہ کریں جیسے دنیا میں بغیر دیکھے کیا تھا تو اللہ فرمائیں گے قد وضعت عنکم مؤونت السجود میں نے سجدے معاف کر دیے جو دنیا میں تم نے کر لیے وہی تمہارے لیے کافی ہے اب تم میرے مہمان ہو میں تمہارا میزبان ہوں کلو و شربو ہنیہ بما اسلفتم فی الایام الخالیہ کھاؤ پیو مزے کرو کھاؤ گے پخانہ نہیں پیو گے پیشاب نہیں اور رات نہیں دن کا جیسے صبح کا وقت ہوتا ہے یہ وقت ہوگا اور نہ بیماری نہ بڑھاپا نہ دکھ نہ درد نہ لڑائی نہ جھگڑے نہ تکلیف اور ہر آنے والا دن نہیں ہر آنے والا لمحہ خوشیاں بڑھاتا چلا جائے گا بڑھاتا چلا جائے گا بڑھاتا چلا جائے گا ہم فیہا خالدون ہمیشہ کی زندگی ہے جو آگ میں گئے ان کے لیے بھی جو جنت میں گئے ان کے لیے بھی تو اللہ تعالیٰ نے جنت الفردوس کے لیے صرف سات باتیں ہم سے مانگی ہیں اگر تم سات کام کر لو تو میں تمہارے لیے جنت الفردوس کا سائن کرتا ہوں وہ کیا ہے سورہ مومنون شروع ہو رہی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون والذین هم للزکات فاعلون والذین هم لفروجهم حافظون الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم فانهم غیر ملومین فمن ابتغى وراء ذلك فاولئک هم العادون والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میری طرف سے خوشخبری دے دو کہ جو لوگ اپنی نمازوں کو توجہ سے پڑھیں گے یہ اس میں آپ دیکھیں ہم کا لفظ آتا ہے قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم للزكاه فاعلون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم لفروجهم حافظون تو والذين هم لاماناتهم وعهدهم راعون اور اولئك الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون هم تو اس میں اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ جنت الفردوس میں جانے والا وہ ہے جس میں یہ صفات ہوں گی بس یہی لوگ جائیں گے دوسرے نہیں جا سکتے جنت تو سارے مومنین کے لیے ہے لیکن اگر جنت الفردوس جانا ہے وی آئی پی کلاس میں جانا ہے فرسٹ کلاس میں جانا ہے اور وی آئی پی لانج میں بیٹھنا ہے تو جو قیامت سے پہلے اور ہماری موت سے لے کر اٹھنے کا جو وقت ہے یہ لاؤنج ہے اس میں اب لاؤنج میں بیٹھے ہوئے ہیں تو فرسٹ کلاس لاؤنج اور ہوتا ہے
और बिजनेस और होता है, इकॉनमी और होता है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अगर तुम बहुत आला ज़िंदगी लेना चाहते हो तो ये चंद बातें हैं। क्या हैं? قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون। फलाह पा गए, कामयाब हो गए कौन? जो नमाज तवज्जो से पढ़ते हैं, नमाज शौक से पढ़ते हैं और नमाज ध्यान से पढ़ते हैं। ये एक बात हो गई। और कोई लंबा काम तो नहीं बताया, पांच नमाजें बताई, इसके सिवा और किसी नमाज का मुतालबा नहीं किया। तरगीब दिया, इशराक पढ़ो, तहज्जुद पढ़ो, अवाबीन पढ़ो, नवाफिल पढ़ो, सुन्नतें पढ़ो, लेकिन मुतालबा सिर्फ 17 रकात का है। 2 फ़र्ज़ सुबह, 4 फ़र्ज़ जहर, 4 फ़र्ज़ असर, 3 फ़र्ज़ मगरब और 4 फ़र्ज़ ईशा, ये मिल के 17 रकात बनती हैं, जिसके अदा करने पर आप कामयाब हैं और ना अदा करने पर पकड़ें। बाकी सारे नवाफिल तहज्जुद छोड़ दें, उस पर हिसाब कोई नहीं। तो पहली सिफत है जिन्होंने अपनी नमाजों को ध्यान से पढ़ा। दूसरी है वल्लज़ीन हुम लिज़्ज़कात फ़ाइलून, जो ज़कात अदा करते हैं। अल्लाह को सखी से प्यार है, बखील से अल्लाह ताला कभी प्यार नहीं करता, चाहे वो उल्टा लटक के इबादत करे, एक टांग पे खड़े हो के इबादत करे। अल्लाह पाक को सखी से प्यार है। और मेरे नबी का फरमान है, सखी अल्लाह के करीब है, सखी जन्नत के करीब है, सखी जहन्नम से दूर है और सखी से अल्लाह राज़ी है। और बखील आदमी अल्लाह से दूर है, जन्नत से दूर है, जहन्नम के करीब है और अल्लाह उससे नाराज़ है। और फिर अल्लाह ने सखावत की क्या हद रखी है? 2.5%। अगर आपके पास 1,00,000 रुपये है, 2,500 उसमें से निकाल के किसी गरीब को दे दें तो आप भी सखियों में आ गए। बाकी सखावत की कोई हद नहीं, जितना देते चले जाएँ वो कम है। आपके पास 1 करोड़ रुपए है तो 2,50,000 दे दें। 1 करोड़ से 2,50,000 निकल जाए पता ही नहीं चलता, और 1,00,000 से 2,500 निकल जाए तो पता ही नहीं चलता। 2,50,000 करोड़ में से, 2,500 लाख में से। और हमारे लिए है जो ज़िम्मेदारा पेशे से ताल्लुक़ रखते हैं, हमारे लिए है 5%। कि अगर मेरे चावल 100 मन हुए हैं तो उसमें 5 मन गरीब का हिस्सा है, मेरी 100 मन गंदम हुई है उसमें 5 मन गरीब का हिस्सा है, मेरी कपास 100 मन हुई है उसमें 5 मन गरीब का हिस्सा है। तो दूसरी सिफत अल्लाह ने बताई, वल्लज़ीन हुम लिज़्ज़कात फ़ाइलून। तीसरी बताई, वल्लज़ीन हुम अनिल लग़्वि मुअरिज़ून, जो अपना वक्त ज़ाय नहीं करते फजूल बातों में, फजूल चीज़ों में, और अपने टाइम की कदर जानते हैं, अपने टाइम को कीमती बनाते हैं। हमारा उल्टा चल गया है हिसाब, रातों को सब जागते हैं, दिन में सोते हैं, रात की नींद को सुबह की नींद पूरा नहीं कर सकते, और अल्लाह ताला ने बरकत सुबह के वक्त में रखी है। इतने यूरोपीय मुल्क हैं वो सब 9-10 बजे सो जाते हैं और 5 बजे उठे होते हैं, और हमारे शहरों में तबकात सारे, बल्कि अब देहातों में जहाँ बिजली है, वो रात 2-3 बजे तक जाग रहे होते हैं और फिर सुबह ऐसा सोते हैं 12 बजे उठते हैं, उनके काम में कैसे बरकत होगी? तो तीसरी बात है, वल्लज़ीन हुम अनिल लग़्वि मुअरिज़ून, जिस काम में ना सवाब है ना गुनाह है उसमें लगे हुए हैं, टाइम कीमती चीज़ ऐसे कीमती बनाओ, तीन होगी। चौथी है, वल्लज़ीन हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून इल्ला अला अज़्वाजिहिम او ما ملكت ايمانهم فانهم غير ملومين, जो जिना नहीं करते, जो शादी करते हैं, जो जिना नहीं करते, जो शादी करते हैं। हमारा कल्चर, हमारी तहजीब, हमारा दीन हमें शादी का रिलेशन तो बताता है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का रिलेशन नहीं बताता। ये इंसानियत पर बहुत बड़ा दाग है, उसके माथे का धब्बा है कि बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड, ये हमें यूरोप से मिला। हमारी तो तहजीब थी कि हम अपनी बेटी को खुद डोली में बिठाते थे और ससुराल के हवाले करते थे और उसे इज्जत से ले जाते थे और अपने घर में उसको इज्जत से रखते थे,
जहाँ उसकी डोली उतरती थी वहीं से उसका जनाजा निकलता था। तो लेकिन चल मेरी गुजारिश है मेरे अजीज़ों बच्चों, शादी करो बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड ये तुम्हारे लिए तबाही है। तो अल्लाह ताला कह रहा है वल्लदीन हुम लिफुरूजिहिम हाफिज़ून, जो अपनी इज्जत की हिफाजत करते हैं सिवाय शादी के, औरत हो या मर्द हो, वो किसी से रिलेशन कायम नहीं करते, कोई लड़की किसी लड़के से, कोई लड़का किसी लड़की से शादी के बगैर ताल्लुक नहीं बनाता, यानी जिना नहीं करते। तो ये एक बहुत बड़ा ऐब, वो माशरा तबाह हो जाता है जिसमें जिना फैल जाता है, माशरा बर्बाद हो जाता है जिसमें जिना फैल जाता है। अल्लाह ताला मेरी आपकी हिफाजत फरमाए। फमन तगा वरा ذلك فأولئك هم العادون, और जो इससे आगे बढ़ता है यानी जिना करता है तो अल्लाह कहता है फिर वो जान ले कि उसने हदूद को क्रॉस कर लिया है। तो खाशिउन मोरद फ़ाइलों नमाज ज़कात फजूल चीज़ों से बचना और जिना से बचना, और वल्लदीन हम बिशहादतिहिम क़ाइमून, और जो वल्लदीन हम लिअमानातिहिम व अहदिहिम राऊन, जो अपने वादे को निभाते हैं अमानत में ख़यानत नहीं करते, वल्लदीन हम अला सलावातिहिम युहाफिज़ून, जो अपनी नमाज की हिफाजत करते हैं, उलाएक अल्लदीन या रसूल अल-फिरदौस हम फीहा खालिदून, ये वो लोग हैं जो जन्नत अल-फिरदौस के वारिस बनेंगे। वारिस बनने का क्या मतलब है, कोई उनसे छीन नहीं सकेगा, कोई उनसे ले नहीं सकेगा, मेरी विरासत में अल्लाह ने दे तू वारिस है, जैसे हम अपने बाप के वारिस बने हमारे बेटे हमारे वारिस बनेंगे। तो यरिसून का लफ्ज़ फरमाए, यदखुलून नहीं कहा कि ये जन्नत में दाखिल होंगे, यरिसून में तसल्ली है कि मेरे बंदो तसल्ली रखो, तुम्हें तुमसे कोई छीन नहीं सकता, तुमसे कोई ले नहीं सकता। ये सिर्फ सात बातें, खाशिउन नमाज को पढ़ो ध्यान के साथ, ज़कात को अदा करो 2.5%, वल्लदीन हम लिज़्ज़कात फ़ाइलून, वल्लदीन हम अन लग़्व मुरिदून, अपने आप को फजूल कामों से बचाओ, कीमती वक्त है कीमती ज़िंदगी है किसी अच्छे काम में लगाओ। वल्लदीन हम लिफुरूजिहिम हाफिज़ून, जो ज़िना नहीं करते और अपने आप को पाक दामन रखते हैं। वल्लदीन हम लिअमानातिहिम व अहदिहिम राऊन, जो वादे निभाते हैं और बददियानती नहीं करते। वल्लदीन हम अला सलावातिहिम युहाफिज़ून, नमाज को 2 दफ़ा का, तो इससे मालूम हुआ कि बातें सिर्फ 6 हैं, नमाज इबादात में सबसे बड़ी बंदगी है तो अल्लाह ताला ने उसको 2 दफ़ा कहा। वल्लदीन हम अला सलावातिहिम युहाफिज़ून, जो नमाज में सुस्ती नहीं करते और उससे बरवक्त पढ़ते हैं और मस्जिद में पढ़ते हैं बाजमात पढ़ते हैं सिवाय उज़र के घर में पढ़ लेते हैं। तो ये 7 बातों में अल्लाह ताला कहता है जन्नतुल फिरदौस मुझसे ख़रीद लो, तो कोई महंगा सौदा नहीं है, सारी चीज़ें हमारी ज़ात से मुतालिक। हम अपनी ज़ात में नमाज को ध्यान से पढ़ें, हम ज़कात को अदा करें, हम फजूल टाइम ज़ाय ना करें, हम पाक दामन रहें और अपनी अमानत में ख़यानत ना करें। मेरे नबी ने फरमाया कि मेरा उम्मती हर गुनाह कर सकता है, 2 नहीं कर सकता, एक झूठ कभी नहीं बोलेगा और एक धोखा कभी नहीं देगा। और फिर दोबारा फरमाया वल्लज़ीन हुम अला सलावातिहिम युहाफिज़ून, जो नमाज की हिफाजत करते हैं यानी वक्त पर पढ़ते हैं टालते नहीं हैं, उलाएकल्लज़ीन यरिफून अल-फिरदौस, यही हैं वो लोग जो जन्नतुल फिरदौस के वारिस, वारिस का मतलब है तुमसे कुछ छीन नहीं सकेगा, हम फीहा खालिदून, यही लोग हैं जो उसमें हमेशा रहेंगे। तो अगर इन सिफात में कमी है और ईमान है तो नीचे वाली जन्नत तो मिल जाएगी, VIP जन्नत नहीं मिलेगी जिसे अल्लाह ने अपने हाथों से बनाया है, कुन फयकून सा नहीं बनाया, अपने हाथों से बनाया है। और उसमें एक, वैसे तो सारी जन्नत में नहरें हैं चश्मे हैं दरिया हैं, लेकिन एक चश्मा है जो सिर्फ़ एक दरिया है जो सिर्फ़
जन्नतुल फिरदौस में बहता है। व मिजाजुहुम मिन तस्नीम यशरबु बिहल मुकर्रबून, बाकी सारी जन्नत वालों को तस्नीम चश्मे की चंद बूंदें उनके गिलास में डाली जाएंगी, उनकी सुराही में डाली जाएंगी और वो पियेंगे, और जन्नतुल फिरदौस वाले खालिस उसको पियेंगे। तस्नीम सनाम से ऊंट की कुहान जैसे ऐसे होती इस तरह, तो वो चश्मा जब बहता है तो ज़मीन पे नहीं बहता, यहाँ बहता है, नीचे भी नहीं ज़्यादा ऊपर भी नहीं, यहाँ बहता है। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, अल्लाह हर चीज़ पर क़ादिर है। तो वो जब जन्नतुल फिरदौस वाले तलब करेंगे तो इस तरह नीचे वो आएगा, उनके जाम में डालेगा, सुराही में डालेगा, और अल्लाह ताला उनको उसका मज़ा देगा। ऐसे ही सूरह दहर में अल्लाह ताला ने तीन दर्जे फरमाए हैं, उसमें जन्नतुल फिरदौस वाला दर्जा है कि वसखाहुम रब्बहुम शराबन तहूरा, अल्लाह ख़ुद उन्हें शराब तहूर पिलाएगा। तो मेरे भाई बहनों, मेरे बच्चों बच्चियों, अल्लाह के वास्ते कुरान पढ़ो, कुरान से जुड़ो। उलमा से कहता हूँ, कुरान बयान करो, कुरान बयान करो, कुरान बयान करो, अपने नबी की सीरत बयान करो, सीरत बयान करो, सीरत बयान करो। इतनी किताबें जो छपी हुई हैं, जो जिसकी कोई सनद ही कोई नहीं, उसको पढ़ाए जा रहे हैं, बोले जा रहे हैं। कुरान से उम्मत कट गई, हदीस से, सीरत से कट गई, तो हम अंधे हो गए। मैं चंद दिन पहले सुन रहा था कि शेख अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने ऊपर जाकर इज़राइल से अपने मुरीद की रूह को पकड़ के खींच लिया और वापस ले आकर ज़िंदा कर दिया। और तुम्हें अल्लाह का वास्ता, ऐसी खुराफात से बचो, ऐसी लगवियात से बचो। ये वो वाक़ियात हैं जिनकी कोई सनद नहीं, कोई दलील नहीं। तो अल्लाह के वास्ते कुरान पढ़ो, कुरान पढ़ो, चूँकि ये वो चीज़ है ला रई बफ़ी। ला, हर किताब में शक हो सकता है, ये क्या है ला रई बफ़ी? ये दावा सिर्फ़ कुरान का है कि मेरी किताब में कोई शक नहीं है। इसको तुम पढ़ोगे तो तुम्हारी दुनिया भी आखरत संवरेगी। अल्लाह ताला मुझे आपको कुरान से जोड़े, सीरत पाक से जोड़े, हदीस से जोड़े। तो मेरे अजीज़ों, मेरे भाइयों, मैं मेरे बच्चों बच्चियों, मैं उसका दोबारा समराइज़ करता हूँ। नमाज में खुशू हो, ज़कात अदा करें, और फजूल कामों से बचें, ज़िना से बचें, और अमानत अदा करें, और वादा निभाएं, और नमाज की हिफाजत